छोटे छोटे गांव बर्फपोश पहाड़ों के दरमियान किसी खूबसूरत तस्वीर की तरह दिखाई देते हैं। ये है नॉर्वे। शुमाली यूरोप का ये मुल्क अपनी हैरत अंगेज कुदरती खूबसूरती, गहरे fjords, बर्फानी इलाकों, जदीद शहरों और मुनफरिद सकाफत की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। नॉर्वे को सिर्फ एक मुल्क कहना शायद इसकी खूबसूरती को बयान करने के लिए काफी नहीं। ये एक ऐसा तजर्बा है जहां हर मोड़ पर कुदरत का एक नया मंजर सामने आता है। आज हम चलेंगे नॉर्वे के एक ऐसे सफर पर जहां हम देखेंगे इसके मशहूर शहर, शानदार fjords, बर्फानी पहाड़, शुमाली रोशनियां, साहिली इलाके और यहाँ के लोगों का तर्ज जिंदगी। नॉर्वे स्कैंडिनेविया के शुमाली हिस्से में वाक़ है और इसका बेशतर मंजरनामा पहाड़ों, साहिली इलाकों और fjords से तश्कील पाता है। यहाँ का साहिल इंतहाई तवील और पेचीदा है, जिसमें बेशुमार जजीरे, खलीजे और fjords शामिल हैं। fjord दरअसल वो गहरी समंदरी वादियां हैं जिन्हें हजारों साल तक बर्फानी तौदों और ग्लेशियर्स ने तराशा। आज यही fjords नॉर्वे की सबसे मशहूर कुदरती पहचान बन चुके हैं। जब कुश्ती किसी fjord के पुरसुकून पानी पर आगे बढ़ती है तो दोनों जानिब बुलंद पहाड़ नजर आते हैं। कहीं चट्टानों से आबशारें गिरती हैं और कहीं सब्ज खलवानों पर छोटे घर दिखाई देते हैं। ये मंजर ऐसा महसूस होता है जैसे इंसान किसी फिल्म के अंदर सफर कर रहा हो। नॉर्वे की कुदरती खूबसूरती सिर्फ एक इलाके तक महदूद नहीं, मशरक, मगरिब, जुनूब और शुमाल, हर खित्ता अपनी अलग शनाख्त रखता है। हमारा सफर शुरू होता है नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो से। ओस्लो एक ऐसा शहर है जहां जदीद शहरी जिंदगी और कुदरती माहौल एक दूसरे के साथ नजर आते हैं। शहर में जदीद इमारतें, म्यूजियम, पार्क्स, साहिली इलाके और सकाफती मराकज मौजूद हैं। ओस्लो की खास बात यह है कि अब चंद ही लम्हों में मसरूफ शहरी माहौल से निकलकर कुदरत के करीब पहुंच सकते हैं। ये शहर नॉर्वे की तारीख और जदीद सोच दोनों की नुमाइंदगी करता है। यहाँ नॉर्वे के मशहूर फनकार एडवर्ड मोंक से मुतालिक सकाफती विरसा भी मौजूद है, जबकि ओनलैंड पार्क में 200 से ज्यादा मुजस्समे देखने को मिलते हैं। सर्दियों में ओस्लो का मंजर मजीद बदल जाता है। बर्फ से ढके दरख्त, ठंडी हवा और मुख्तसर दिन शहर को एक खास शुमाली माहौल फराहम करते हैं। अब हम नॉर्वे के मगरबी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, जहां कुदरत अपनी सबसे शानदार शक्ल में दिखाई देती है। यहाँ मौजूद fjords दुनिया भर के मुसाफिरों को अपनी तरफ मुतवज्जे करते हैं। पहाड़ों के दरमियान समंदर की तरह फैला हुआ पुरसुकून पानी, ऊंची चट्टानें और दूर तक फैली हुई वादियां एक ऐसा मंजर बनाती हैं जिसे अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। बर्गिन शहर को नॉर्वे के fjords का गेटवे भी कहा जाता है। ये मगरबी साहिल पर वाक़ है और कई मशहूर fjord इलाकों तक पहुंचने के लिए एक अहम मकाम है। बर्गिन से fjord क्रूज के जरिए सफर करते हुए मुसाफिर पहाड़ों, आबशारों और साहिली बस्तियों के करीब से गुजरते हैं। कभी आसमान साफ होता है और सूरज पहाड़ों पर रोशनी बखेर रहा होता है और कभी बादल पहाड़ों को अपनी लपेट में ले लेते हैं। यही बदलता हुआ मौसम नॉर्वे के मनाजिर को हर लम्हे एक नया रूप देता है। अब आइए बर्गिन की गलियों में चलते हैं। बर्गिन नॉर्वे का एक तारीखी शहर है और इसका मशहूर इलाका आलमी सकाफती वर्से की फहरिस्त में शामिल है। रंग बरंगी तारीखी इमारतें, पुराने लकड़ी के घर और समंदर के करीब वाक़ बंदरगाह इस शहर को मुनफरिद बनाते हैं। सदियों पहले बर्गिन तिजारत और समंदरी सरगर्मियों का अहम मरकज था। आज भी इस शहर में तारीख और जदीद जिंदगी एक साथ नजर आती है। यहाँ के बाजार, समंदरी खुराक, म्यूजियम और इर्द गिर्द के पहाड़ी इलाके इसे नॉर्वे के अहम सियाहती मकामात में शामिल करते हैं। लेकिन बर्गिन की सबसे बड़ी कशिश शायद इसका शहर नहीं बल्कि वो कुदरती दुनिया है जो इसके इर्द गिर्द फैली हुई है। अब हमारा सफर मजीद शुमाल की तरफ बढ़ता है। यहाँ हम दाखिल होते हैं एक ऐसी दुनिया में जहाँ सर्दियाँ तवील और बर्फानी होती हैं, जबकि गर्मियों में सूरज कई घंटों तक उफुक के करीब रह सकता है। शुमाली नॉर्वे में वाक़ टर्विम्सो जैसे शहर कुतबी खित्ते के तजर्बात के लिए मशहूर है। ये इलाका बर्फ, पहाड़ों, समंदर और जंगली हयात के शानदार इम्तिजाज की वजह से मुनफरिद है। सर्दियों में यहाँ का मंजर बिल्कुल बदल जाता है। बर्फ से ढके पहाड़, मुंजमद झीलें और खामोश रातें एक ऐसी फिजा पैदा करती हैं जिसे देखकर महसूस होता है कि हम दुनिया के किसी दूसरे हिस्से में पहुंच गए हैं। और फिर आता है वो लम्हा जिसका इंतजार दुनिया भर से आने वाले मुसाफिर करते हैं। नॉर्वे एक ऐसी सरजमीन है जहां कुदरत अपनी कई शक्लों में हमारे सामने आती है और कहीं रात के आसमान पर रक्स करती हुई शुमाली रोशनियां। ये मुख हमें याद दिलाता है कि दुनिया अभी भी ऐसे बेशुमार मकामात से भरी हुई है जहां कुदरत अपनी असल खूबसूरती के साथ मौजूद है। अगर आपको नॉर्वे का ये सफर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें,